नमस्कार, मैं हूं आदिनाथ शास्त्री और आज हम बात करते हैं कि कफ दोष। कफ शरीर में यदि बढ़ता है, कफ रोग होता है या कफ से संबंधित कोई दोष हमारे शरीर में पैदा होता है तो उसको हम कैसे पहचानें। कभी होता है कि डॉक्टर लोग भी इस कफ दोष को पहचान नहीं पाते और वह जो लक्षण हमको यदि समझ में नहीं आएंगे तो सही इलाज नहीं किया जाता है, सही ट्रीटमेंट नहीं होती है। फिर हम डॉक्टरों के चक्कर काटते रहते हैं, वो बीमारी सालों साल चलती है पर ठीक नहीं होती है। तो इन सब से बचने के लिए और उसका सही तरीके से डायग्नोसिस हो, इसीलिए ये कफ के लक्षण हम आपको बताने जा रहे हैं। इसीलिए आप ध्यान से इसको लास्ट तक देखिए, सुनिए और समझने की कोशिश कीजिए। कफ दोष को समझने से पहले हमको यह समझना जरूरी है कि कफ का शरीर में स्थान कहाँ पर है, क्योंकि जो स्थान है वह हमको एक बार समझ में आना चाहिए तो हम ट्रीटमेंट सही तरीके से कर सकते हैं। तो कफ का शरीर में स्थान है गले का हिस्सा, नाक का हिस्सा, साइनस का हिस्सा, आँखों तक का जो भाग है साइनस और गले का, वह कफ का मुख्य स्थान है। हम आपको एक साइड में पिक्चर भी दे रहे हैं, उसमें आप देख सकते हैं कफ कहाँ कहाँ रहता है। तो कफ दोष का सबसे प्रथम लक्षण है खांसी होना, सर्दी होना, जुकाम होना, नाक जाम रहना, कान का बंद होना और आँखों के बीचों बीच भारीपन महसूस होना। अभी आप पूछेंगे ये क्यों होता है, क्योंकि ये तो सबने महसूस किया है। हमने पहले ही बताया कि कफ का स्थान है गले से लेकर आँखों के बीच के हिस्से तक जो भाग है उसमें कफ जमता है और वही सबसे प्रथम कफ जमना चालू होता है। इसीलिए सबसे फर्स्ट वहाँ इफेक्ट देना वह चालू करेगा। जब कफ की वृद्धि होती है तो आपको नाक में पानी आना चालू होता है या म्यूकस जमना चालू होता है। अभी आप रात में सोते हैं तो जब आप सोएंगे तो गले में कफ उतरता है और रात में खांसी की दिक्कत बढ़ती है। आपने काफ़ी लोगों को देखा होगा कि वहाँ जब सोते हैं दिन भर खांसी नहीं होती है, पर जब सोने जाते हैं तो खांसी ज़रूर ज़्यादा उनको दिक्कत करती है, क्योंकि उनका जो ऊपर साइनस में कफ है, गले के ऊपरी हिस्से में जो कफ है वह गले में उतरता है और श्वास लेने में दिक्कत करता है। उसके साथ कुछ वायरस भी आते हैं तो वो बार बार खांसी हमको आती रहती है। खांसी की समस्या यह कफ का ही एक अंग है। कफ दोष का अग्रिम लक्षण है कि तंद्रा आना, बहुत ज़्यादा नींद आना, आलस्य आना, प्रमाद होना। तो आप जानते हैं कि शरीर में जिसका कफ दोष है, कफ की जिसकी बॉडी है, कफ की बॉडी कैसे पहचाने हम दूसरे वीडियो में बता चुके हैं, वहाँ वीडियो देखिए। तो जिसकी कफ की बॉडी है, कफ का जिनका शरीर है उनका, या कफ जिसके शरीर में बढ़ा हुआ है उसको बहुत नींद आती है, उसको बहुत आलस्य आता है, हमेशा उबासी आती रहती है, हमेशा वो तंद्रा में होता है, आधी नींद में होता है। आप वो बैठा है लोगों के बीच में तो भी आधी नींद में है। आप बोलेंगे उसको अरे क्या कर रहे हैं, कुछ नहीं बैठे, पर वो वही उसको झपकी भी आने लगती है। तो ये तंद्रा आना है, ये आधी नींद होना, आधी नींद में रहना या बहुत ज़्यादा नींद का सामना करना, यह कफ दोष बढ़ने का लक्षण है। और बहुत ज़्यादा नींद आती है तो आप जानते हैं कि उससे आलस्य आता है, कुछ काम करने का मन नहीं होता है, प्रमाद करने लगता है व्यक्ति। और आपने अक्सर देखा होगा कि गर्मी के दिनों में मनुष्य को ज़्यादा नींद आती है। यह इसलिए होता है क्योंकि आप सभी जानते हैं कि जब बाहर वातावरण में गर्मी होती है तो शरीर अंदर उस गर्मी का शरीर पर कोई गलत प्रभाव ना हो, इसलिए शरीर अंदर ठंडक बढ़ाता है, अर्थात कफ को बढ़ाता है। और वो इतना बढ़ जाता है कि कफ की मात्रा गर्मी में ज़्यादा होती है, इसीलिए गर्मी के दिनों में नींद ज़्यादा आती है। अभी तक हम समझ नहीं पाए थे, आप कोई भी समझ नहीं पाता है कि गर्मी में अक्सर इतनी नींद क्यों आती है। तो उसका कारण है कि उस टाइम शरीर में कफ की मात्रा बढ़ जाती है, उसके कारण उस टाइम तंद्रा आना, अति निद्रा आना स्वाभाविक है। वो कोई डरने की बात नहीं, कोई बीमारी की बात नहीं है। ये कफ बढ़ने से आप कफ का इलाज करेंगे तो वह समस्या अपने आप कम हो जाएगी। अगला है कि जो मुंह है हमारा, मुंह में मिठास
मधुर स्वाद महसूस होना, मुंह हमेशा मीठा मीठा महसूस होने लगता है, तो यह कफदोष बढ़ने का लक्षण है। और वह मिठास आने लगती है तो कुछ खाने का मन भी नहीं करता है। आपने देखा होगा, आपको यदि हम चीनी ज़्यादा खिलाएं और दिन भर चीनी खिलाते रहे या गुड़ खिलाते रहें तो आपका कुछ खाने का मन ही नहीं करेगा, वो चीनी खाने का भी मन नहीं करेगा, क्योंकि मुंह में इतनी मिठास आती है कि जीभ पे वो बस वाइट वाइट कब जमने लगता है, तो बाकी कुछ खाने की इच्छा नहीं होगी। तो इसलिए मधुर स्वाद का यदि अनुभव होने लगता है, अधिक मधुर स्वाद, तो कफदोष बढ़ गया है, तो उसको आपको कम करना जरूरी है। अगला है लक्षण कि जो हमारी त्वचा है, जो हमारी स्किन है, वो वाइट पड़ने लगती है, सफ़ेद सफ़ेद त्वचा पड़ने लगती है। आप देखते हैं तो वो त्वचा सफ़ेद महसूस होने लगती है। यह कफदोष बढ़ने से यह सफ़ेद त्वचा होती है। अगला लक्षण है कि शीतलता और भारीपन, शरीर में ठंडक का बढ़ना, शरीर ठंडा पड़ने लगता है और शरीर में शीतलता होती है तो भारीपन महसूस होने लगता है। और भारीपन महसूस होने लगता तब है जब, कब बढ़ेगा तो भारीपन महसूस होगा, शरीर में दर्द भी महसूस होगा। तो यह शीतलता बढ़ने से अर्थात जल की मात्रा बढ़ने से, कफ की मात्रा बढ़ने से यह भारीपन महसूस होता है, शरीर जकड़ जाता है, पीठ के हिस्से में, गर्दन के हिस्से में, कमर के हिस्से में, घुटनों में दर्द भी होने लगता है। तो यह कफदोष बढ़ने का ही लक्षण है। आपको जानना चाहिए कि हमारे शरीर में पेन क्यों होता है, तो उसका कारण भी कफदोष कभी कभी होता है, उसको भी जानना जरूरी है। कफदोष का अगला लक्षण है कि शरीर में खुजली होना। आप पूछेंगे कि ये तो पित्त का लक्षण है, पर पित्त का तो लक्षण है खुजली होना, बराबर है, पर कफदोष बढ़ता है तो भी शरीर में खुजली होने लगती है। क्योंकि शरीर में खुजली तब होती है कि शरीर में जब टॉक्सिन बढ़ते हैं, मीन्स कोई भी किसी भी तत्व की अधिकता होती है तो वह स्किन के थ्रू, त्वचा के थ्रू बाहर निकालने की कोशिश करता है। तो जल तत्व भी बढ़ा है तो वह त्वचा के माध्यम से बाहर निकालने की कोशिश करेगा, इसलिए शरीर में खुजली हो सकती है। आपको गर्मी के दिनों में और ठंडी के दिनों में अक्सर खुजली की समस्या बढ़ती है, क्योंकि ठंडी के दिनों में पित्त बढ़ता है और गर्मी के दिनों में कफ बढ़ता है। तो खुजली क्यों है वो समझना आपको जरूरी है। और अक्सर गर्मी के दिनों में लगभग काफ़ी लोगों को खुजली की समस्या होती है, तो उस टाइम की खुजली की समस्या ये कफदोष की समस्या है, ये जानना आपको बिल्कुल बेहद जरूरी है। कफदोष का अगला लक्षण है कि स्निग्धता, शरीर में चिपचिपापन होना। जो आप स्किन को हाथ लगाएंगे तो चिपचिपापन, तेल लगाने के बाद जैसी त्वचा महसूस होती है वैसी त्वचा महसूस होती है। और हर एक चीज़ में कफ की बढ़ेगी, जैसे आपका मल है वो चिपचिपा आने लगेगा, आपका मूत्र भी चिपचिपा आने लगेगा, आपके नाक से जो पानी निकलता है वो भी चिपचिपा आने लगेगा। नहीं तो नॉर्मली वो तो आता नहीं है, पर चिपचिपा आने लगता है, तो कफदोष बढ़ने का लक्षण है। और आपने देखा होगा कि जो मल है आपका, कभी कभी मल में, आपकी विष्ठा में कफ की मात्रा आती है तो सफ़ेद सफ़ेद उसके साथ वो कफ बाहर निकलता है, तो उसको हम अलग अलग प्रदेशों में अलग अलग नामों से जानते हैं। अगला लक्षण है कि शरीर में ठंडक का बढ़ना, शरीर ठंडा पड़ता है, आपके हाथ, आपके पैर, आपका सिर, आपका चेहरा, आपका पेट या आपकी पूरी बॉडी ठंडी महसूस होने लगती है। क्योंकि कफदोष बढ़ता है तो अक्सर यह होना स्वाभाविक है। अभी जो पार्ट वीक है उस पार्ट में वह दोष बढ़ेगा, वह ठंडक बढ़ेगी, तो आपको उस पार्ट की ट्रीटमेंट करना जरूरी है, या फिर कफदोष का जो मूल स्थान है उसकी ट्रीटमेंट करना जरूरी है। अगला लक्षण है कि आपके शरीर पर प्रतिक्रिया देर से महसूस होना। क्योंकि आपके शरीर में जब कफ बढ़ता है तो वह आपके पूरे शरीर में बढ़ता है, आपकी पूरी स्किन को वह आच्छादित करता है। और शरीर में जो स्पर्श होता है वह स्पर्श वायु तत्व के कारण होता है। कफ मीन्स जल तत्व है, आपके शरीर में यदि जल तत्व बढ़ता है तो वायु तत्व का प्रभाव अपने आप कम होगा, तो अपने आप वो टच की फीलिंग कम होती है। आपको कोई छूता भी है तो आपको जल्दी समझ में नहीं आता है, आपको कोई चुभाता है या कोई चीज़ चुभ जाती है तो भी पता नहीं चलता है।
वह इसलिए होता है क्योंकि शरीर में जल की मात्रा बढ़ गई है, कफ की मात्रा बढ़ गई है। कफदोष का अगला लक्षण है कि अवयवों का ढीलापन। आपके शरीर के अवयव ढीले महसूस होने लगते हैं, आपकी स्किन ढीली महसूस होती है क्योंकि जल तत्व कैसा है, ढीला ढीला है और उस मृदु है, मुलायम है। वैसे आपके शरीर के काफ़ी सारे पार्ट ढीले ढीले महसूस होने लगते हैं। आपका पेट का हिस्सा, आपके हाथ पैर या पूरे बॉडी के जो जो भी पार्ट हैं वह उसमें ढीलापन महसूस होने लगता है। तो कोई पार्ट ढीला होता है तो यह ना समझे कि यह वात दोष है, तो वह कफ दोष का लक्षण है। कफ दोष के कारण शरीर में ढीलापन आया है। और अंतिम लक्षण है कि कफ दोष बढ़ता है तो कोई भी काम करने का मन नहीं होता है, कोई भी काम करने का मन नहीं होता है, अर्थात अवसाद, काम में मन नहीं लगता है या काम करने की भी कोशिश करते हैं तो वो उसमें आप असमर्थता महसूस करते हैं। तो इस प्रकार आप कफ दोष के लक्षणों को जान सकते हैं और यह जानना बेहद ज़रूरी है क्योंकि कभी कभी समझ में ही नहीं आता है हमको क्या हुआ है, तो वह जानना चाहिए क्या। और इस लक्षणों से हम उम्मीद करते हैं कि इससे आप आपके कफ दोष को या कफ की बीमारी को जान सकते हैं और सही समय पर योग्य ट्रीटमेंट ले सकते हैं। और इसकी क्या ट्रीटमेंट करनी है, इसका क्या इलाज करना है, वो हम अन्य वीडियो में बताया है, वहाँ देखिए। हमारे ऐसे अन्य वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, इस वीडियो को शेयर जरूर कीजिए क्योंकि काफ़ी लोगों को ये समस्या होती है तो आप उनकी मदद कर सकते हैं। क्योंकि हम तो सब लोगों की मदद नहीं कर सकते, हम सब लोगों को नहीं, तो आप उन लोगों को भी ये वीडियो भेजिए, किसी की इससे मदद हो जाए। हमारे YouTube चैनल पर अलग अलग प्रकार के वीडियो दिए हैं, अलग अलग प्लेलिस्ट बना के दिए हैं। आप हमारा चैनल भी ज़रूर देखिए और लोगों को सजेस्ट भी ज़रूर कीजिए क्योंकि यह आपको मुफ्त में है। आप डॉक्टर के पास जाए बिना यहाँ खुद बीमारियों का पता लगा सकते हैं और उसके उपाय भी हमने दिए हैं। उन सभी वीडियो को देखिए और खुद के बीमारियों के बारे में, अपनी हेल्थ के बारे में ज़रूर जानिए और लोगों को भी ज़रूर बताइए। अगला वीडियो आने तक हरिओम तत्सत।